नमस्ते दोस्तों मार्बल फ्लोरिंग जितेंद्र शर्मा में आपका स्वागत है दोस्तों देखिए आज के वीडियो में आपको टाइल्स मार्बल ग्रेनाइट कोटा स्टोन और इसमें डोर फ्रेम है ये सब का मैं आपको जानकारी दूंगा और जो है आप मकान देख रहे हैं इसका फ्रंट 40 फीट है देखिए पूरा ये जो इसका आप एलिवेशन भी देख सकते हैं आप पूरा एलिवेशन में टाइल्स लगी हुई है दो टाइप की टाइल्स लगी हुई है वुडन पेटर्न की टाइल्स लगी हुई है और इसमें देखिए बहुत सी जगह पर टाइल्स भी यूज़ हुई है ग्रेनाइट भी यूज़ हुआ है तो ये पूरी जानकारी आप इस वीडियो में मिलेगी देखिए आप अगर आपका भी मकान है इस टाइप का है तो आप भी आइडिया ले सकते हैं अगर टाइल्स कोई खरीद रहे हैं परचेज कर रहे हैं तो देखिए ये जो टाइल्स देख रहे हैं देखिए ये ये एक फीट बाई डेढ़ फीट की टाइल्स है देखे। ये देखिए ये देखिए पूरा एलिवेशन का टाइल्स है ये और अब ये देखिए यह यहाँ पे प्लांट बॉक्स बनाया हुआ है ये देखिए ये इसमें ये पूरी टाइल्स देख सकते हैं आप ये ये टाइल्स कटिंग करके लगाई हुई है ये वुडन पैटर्न की टाइल्स है और चार फीट दो फीट की टाइल्स थी उसमें से कटिंग करके लगाया हुआ और ये जो ग्रेनेट देख रहे हैं आर ब्लैक ग्रेनेट का नाम है इसका और बहुत ही अच्छा है ये ग्रेनेट है राजस्थान में भी बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग आइटम यही है और इसका जो प्राइस है सत्तर रुपये पर स्क्वायर फीट का है और ये जो आप टाइल्स देख रहे हैं ये दो सौ बॉक्स की टाइल्स है और इसमें एक बॉक्स में छः पीस आते हैं और नौ फिट आपका एरिया कवर करती है तो देखिए ये हो गया अब गेट के बारे में देखो दिखा देखा था, तो था हूँ ये जो आप गेट देख रहे हैं देखिए है। ये गेट में यहाँ पे टाइल्स यूज़ कर रखी है पूरी और टॉप में ग्रेनेट ले रखा है यहाँ पे पूरा लाइट आ जाएगा और इसके बाद में वापस ये पाँच एम डिप करके ये टाइल्स ले रखी है तो ऐसी करके इसमें चार टाइल हैं ये है। एक दो तीन चार टाइल्स हैं और यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिक बॉक्स यहाँ पे और ये गेट का डिजाइन भी देख सकते हैं ये गेट हो गया पिलर सब में देखिए इसमें सबसेम है ये पिलर दो तरह की इसमें गेट लगे हुए हैं एक इसमें बेसमेंट बना हुआ है पार्किंग का अभी ये घर पूरा कंप्लीट नहीं है अभी रनिंग चल रहा है तो मैं आपको इसका पूरा और एक बार रेडी हो जाएगा उसके तो बाद मैं एक वीडियो और दिखाऊंगा देखिए अंदर अब अंदर में दिखाता तो हूँ आपको कोटा स्टोन ये सब या आइए देखिए अब जो ये देखिए पूरा घर के फ्रंट में है ये टाइल्स लगाई हुई है दो कलर की ये टाइल्स है ये देखिए अभी इसमें क्लीनिंग बाकी है और ये सीढ़ियों में देखिए वाइट और ब्लैक की ये ग्रेनाइट यूज कर रखा है ये देखिए पूरा अब आइए देखिए अंदर का मैं आपको एक व्यू दिखा देता हूँ और यहाँ पे देखिए ये पूरा टेक्सचर कर रखा है पूरा पेंट में टेक्सचर कर रखा है और ये देखिए ये सीढ़ी थोड़ी राउंड में बनी हुई है नीचे से छोटी है और ऊपर है और ये जो ग्रेनेट यूज़ कर रखा है लेदर फिनिश ग्रेनेट यूज़ कर रखा है इसके ऊपर और सामने एज पॉलिश कर रखी है देखिए और देखिए अब अंदर में आपको सीढ़ी और पूरा कोटा स्टोन अगर आप लगाते हैं फ्लोरिंग में तो क्या लुक रहता है ये देख सकते हैं आप इसमें ये देखिए पूरा कोटा स्टोन का फ्लोरिंग लगा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं पूरा ग्रेनेट के साथ में ये टाइल्स का कम्युनिकेशन कर रखा है ये देखिए पूरा और सीढ़ियों में भी सेम राइजर में टाइल्स है और पूरे टप्पे पे ये ग्रेनेट का लगा रखा है और ये देखिए थ्री टाइल्स ये दो फिट बाई दो की आ, थ्री टाइल्स लगाई हुई है और ये सारे इसमें हैं देखिए है। वुडन का खाली डोर फ्रेम ये ऐसा डोर फ्रेम वुडन का ले रखा है बाकी सभी डोर फ्रेम यहाँ पे ग्रेनेट का मिलेगा इसके अंदर ये देखिए ग्रेनेट का डोर फ्रेम और आप ये डोर इंस्टॉल भी देख सकते हैं ये देखिए पूरा और ये किचन देखिए किचन में अगर आप मार्बल के पार्टीशन लगाते हैं देखिए और उसके सामने खाली फ्रंट में ये लकड़ी लगती है और फिर इसमें ट्रॉली और फिर ये शटर आ जाते हैं इसमें तो ये लकड़ी यहीं लगती है ये परमानेंट काम हो जाता है इसमें फर्नीचर में और देखिए चार बाई दो की ये टाइल्स लगी हुई है पूरी और एक डोर का डिजाइन भी देख लीजिए इसमें दो डोर है देखिए देखिए एक डोर ये डोर और एक और डोर का ये डिजाइन देख लीजिए आप पूरा ये डिजाइन है इसके अंदर और देखिए अगर आप वाटर वार्डौ, वाड्रॉप में अगर फर्नीचर का काम करते हैं देखिए ये देखिए पूरा वार मार्बल में पहले बनाया हुआ है और उसके बाद में ये लकड़ी पेस्ट करके यहाँ पे पूरा फर्नीचर लगेगा तो आप भी अपने घर के लिए एक आइडिया ले सकते हैं देखिए ये पूरा ड्रेसिंग इधर और बाहर बालकनी में देख लीजिए आप वुडन टाइल्स लगी हुई है ये वुडन टाइल्स का भी आप एक आइडिया ले सकते हैं देखिए वो ये वुडन टाइल्स और ये देखिए रैम टाइल्स का भी आप देख सकते हैं सीमेंट टाइल्स लगी हुई है और उसके बीच में ये तीन फिट के ये ग्रेनाइट के ये पट्टी लगा रखी है देखिए पूरा पूरा तीन फिट नहीं है ढाई फिट के आसपास ये है ये देख सकते हैं पूरा ये और अब भाई अंदर में देखिए यहाँ पर पूरी जो भी फ्रेमें बनी हुई है सभी ये ग्रेनाइट में ही फ्रेमें बनी हुई है और ये पूजा मंदिर का डिजाइन तो दोस्तों देखिए ये अभी अनकम्प्लीट मकान था अगर ये पूरा होगा उसके बाद मैं आपको बहुत ही फुल ट्यूर देखिए, आपको ये वीडियो भी तो धन्यवाद दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद